हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग। स्वागत है आपका फार्मेसी ट्यूटोरियल के यूट्यूब चैनल पे। तो आज हम लोग बात करेंगे विस्कोडाइन सारप के बारे में, जो कि खांसी के लिए यूज़ में आता है और इसे कौन मैन्युफैक्चर करता है, वोकहार्ट लिमिटेड मैन्युफैक्चर करती है। ठीक है। अब विस्कोडाइन सायरप है, ये कॉम्बिनेशन है किसका, मेडिसिन का, जो कि ट्रीटमेंट करती है किसके लिए, कफ को कम करने के लिए और थिन करने के लिए। ठीक है। और विंड पाइप से एयर को प्रॉपर फ्लो करने के लिए। ठीक है। अब विस्कोडाइन सायरप आप खाने के पहले भी ले सकते हैं, खाने के बाद भी ले सकते हैं। ठीक है। इसका डोज किस पर डिपेंड करता है, आपकी पेशेंट की कंडीशन पर डिपेंड करता है कि आपको डॉक्टर कैसा डोज प्रीफर कर रहे हैं। ठीक है। यदि अगर आपको इस सायरप के इससे कुछ साइड इफेक्ट दिख रहे हैं तो प्लीज़ पहले डॉक्टर से कंसल्ट करिए, उसके बाद अल्टरनेट ब्रांड को डॉक्टर से प्रीफर करवाइए। अब इस सायरप के बेनिफिट्स के बारे में बात कर लेते हैं। तो विस्कोडाइन सायरप रिलीफ देता है किसके लिए, ठीक है, जो म्यूकस है उसको थिक करने में। ठीक है। फिर उसके बाद थिन करने, है ना। ठीक है। और जो एयरवेज का जो हमारा जो एयर पाथ है उसमें फ्लो को फ्री करता है ये। ठीक है। और आप मतलब थ्रोट के इन्फेक्शन से ट्रीट करने के लिए आप नमक के गरारे भी कर सकते हैं और वार्म वाटर के गार्गल भी कर सकते हैं। ठीक है। ल्यूक वार्म मतलब हल्का गर्म पानी के वार्म वाटर से भी आपको गरारे कर सकते हैं। अब साइड इफेक्ट्स के बारे में बात कर लेते हैं विस्कोडाइन सायरप के बारे में। तो पहला इसका साइड इफेक्ट है, ये नोजिया कॉज कर सकता है, वोमिटिंग भी कॉज हो सकती है, डायरिया भी कॉज हो सकता है, हेडेक भी कॉज कर सकता है ये सायरप, एलर्जिक रिएक्शन भी कॉज कर सकता है, रेशेज भी कॉज कर सकता है, ट्रेमर भी कॉज कर सकता है और हार्ट रेट भी बढ़ सकती है। तो फ्रेंड्स, यदि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है जो कि विस्कोडाइन सायरप पे मैंने बनाई है, तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए और हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए धन्यवाद। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियोज़।